नमस्कार दोस्तों, डी के स्टिक में आपका स्वागत है। हम यहाँ पे आपको बताने जा रहे हैं फ्रेंड्स कि यूपी ट्रिपल एस सी स्टेनोग्राफर के टाइपिंग के लिए जो 2016 की फ्रेंड्स जो वैकेंसी थी स्टेनोग्राफर की, उसकी टाइपिंग के लिए जो एडमिट कार्ड है वो जारी हो चुका है फ्रेंड्स। आप यूपी ट्रिपल एस सी के मेन साइट पे जाके आप इसको अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और उसके साथ साथ फ्रेंड्स हम यहाँ पे आपको ये बताने चल रहे हैं कि एग्ज़ाम डेट जो है कब से कब तक है। एग्ज़ाम डेट कब से कब तक है फ्रेंड्स, और किस डेट में मतलब कौन सा टाइपिंग टेस्ट किस समय होगा, हम सब फ्रेंड्स आपको डीपली बताएंगे। जैसे कि फ्रेंड्स हमारा जो एग्ज़ाम डेट है वो 23 तारीख से स्टार्ट है, ये 23 नवंबर से, और 7 दिसंबर तक फ्रेंड्स चलेगा ये। और इसका टाइमिंग क्या रहेगा फ्रेंड्स, हम इसके बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। नीचे चलते हैं फ्रेंड्स। देखिए, हम 23 तारीख की बात करते हैं फ्रेंड्स। जैसा कि 23 तारीख को जो एग्ज़ाम है फ्रेंड्स, इसमें आप देख सकते हैं 2 पालियों में एग्ज़ाम होगा सबका, प्रथम पाली द्वितीय पाली। और जो हमारे टाइमिंग रहेंगे फ्रेंड्स टोटल 3 घंटे के रहेंगे, जैसा कि आपको यहाँ दिखाई दे रहा होगा। 10 बजे से प्रथम पाली का देखते हैं फ्रेंड्स, 10 बजे से लेके 1 बजे तक होगा, यानी 10 AM से लेके 1 PM तक होगा। और वही बात करें फ्रेंड्स, दूसरी पाली की एग्ज़ाम जो है हमारा 2 बजे से स्टार्ट है और 5 बजे तक है, यानी टोटल 3 घंटे तक एग्ज़ाम चलेगा फ्रेंड्स। और हाँ, आपको परीक्षा केंद्र पर जो पहुँचने का टाइम है फ्रेंड्स, जैसा कि जो आपकी फर्स्ट पाली है फ्रेंड्स उसमें आपको 8 AM पर पहुंच जाना है, जो सेकंड पाली है उसमें 12 AM पर आपको पहुंच जाना है। तो टोटल फ्रेंड्स जो अभ्यर्थी हैं, जिसे 23 तारीख को, यानी कि 160 अभ्यर्थी टोटल इसमें एक टाइम में एग्जाम के लिए भाग लेंगे। और फ्रेंड्स आपको जाना कहाँ है ये भी आपको बता देते हैं, आप कन्फ्यूज मत होइएगा। जैसे कि संबंधित संबंधित अभ्यर्थियों उक्त परीक्षा हेतु अपना प्रवेश पत्र दिनांक 19/11 से, जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ दिया है, डाउनलोड कर सकते हैं। और इस साइट भी बता देते हैं फ्रेंड्स, http://uptripplesc.government.in पर जा करके संबंधित लिंक पर क्लिक कर डाउनलोड कर सकते हैं अपने एडमिट कार्ड। संबंधित अभ्यर्थी निर्धारित तिथि एवं समय पर उक्त परीक्षा हेतु निर्धारित परीक्षा स्थल पर उपस्थित होना सुनिश्चित करें। ठीक फ्रेंड्स, जैसा कि 19/11/2019 को फ्रेंड्स ये आपका आया हुआ है। अब इसके बाद फ्रेंड बात कर लेते हैं आपको जाना कहाँ पे है, ये कहाँ पे, जिससे कि एडमिट कार्ड निकालेंगे उसे आपको पता चल जाएगा। फिर भी हम आपको ये बता देते हैं, इसका जो स्थल होगा फ्रेंड्स कहाँ होगा, 2 पालियों में जनपद लखनऊ के राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण। फ्रेंड्स ये जो हमारा टाइपिंग टेस्ट है हमको लखनऊ जाके देना पड़ेगा। संस्थान क्या रहेगा, अलीगंज लखनऊ पर आयोजित की जा रही है फ्रेंड्स, हमको लखनऊ जाना पड़ेगा इसके लिए। जैसे कि आप एडमिट कार्ड निकालेंगे आपको पूरी कंप्लीट जानकारी उससे वहाँ से मिल जाएगी। फिर भी आप एडमिट कार्ड फ्रेंड आज से डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद फ्रेंड्स। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा फ्रेंड। धन्यवाद।